ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ, ਮੈਂ ਜਸਵਿੰਦਰ ਪਾਲ ਚੈਨਲ ਸ਼ਾਨ ਪੰਜਾਬੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ 23 ਮਾਰਚ 1931 ਦੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਣਾਮ। ਦੋਸਤੋ, ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਦਿਨ 'ਤੇ ਹੀ ਕਿਉਂ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ, ਜਦਕਿ ਸਿਰਮੌਰ ਸ਼ਹੀਦ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਸਾਡੇ ਲਈ ਮਾਰਗਦਰਸ਼ਕ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੇ, ਸਮਝ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੇ, ਪਰੰਤੂ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਜਜ਼ਬਾਤਾਂ ਵਿੱਚ ਉਹ ਫੈਸਲੇ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਕਿ ਉਸ ਦਿਨ ਮਨਾਉਣ ਤੱਕ। ਨਾਲ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ 23 ਮਾਰਚ ਤੱਕ ਜਦੋਂ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਦਾ ਦਿਨ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਸਿਰਫ ਫੁੱਲ ਚੜ੍ਹਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜਜ਼ਬਾ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਬਣ ਜਾਂਦੇ, ਪਰੰਤੂ ਜਜ਼ਬਾ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਜਾਣਨ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਜਾਣਨੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਉਹ ਸਮਝਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਹੀਦ ਆਜ਼ਮ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਹੈ ਕੀ ਸੀ ਜਾਂ ਹੋਰ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹੀਦ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਕੀ ਸੀ। ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਨੇ ਸੰਪਾਦਕ ਸੁਰਸਾਨੀ .com ਦੇ ਸੰਪਾਦਕ ਨੇ ਸੁਰਜੀਤ ਜੀ। ਸੁਰਜੀਤ ਸੁਮਨ ਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਪ੍ਰਣਾਮ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ, ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਬਣਦਾ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਣਾਮ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੱਚੀ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਅਰਪਿਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ, ਰਾਜਗੁਰੂ ਸੁਖਦੇਵ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਅਰਪਿਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਵੀ ਉਹਦਾ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸ਼ਾਨ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸੰਦੇਸ਼ ਦਿੱਤੇ ਜਾ ਚੁੱਕੇ ਆ ਆਪਾਂ ਵੀ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਹੀਦੀ ਦਿਵਸ ਹੈ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਿੱਖਿਆਵਾਂ ਨੇ, ਜੋ ਸੰਦੇਸ਼ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲ ਬੜਾ ਧਿਆਨ ਦੇਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਅਤੇ ਤਾਂ ਹੀ ਕਲਿਆਣ ਹੈ ਜੀ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੁੱਤ ਰਿਹਾ ਨਹੀਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਕਰੈਕਟਰ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਗਿਆਨ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਪੂਰੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਤਾਂ ਸੁਪਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਕਾਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਜਸਵਿੰਦਰ ਜੀ, ਸਾਨੂੰ ਬੁੱਤ ਪ੍ਰਸਤ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਹ ਬੁੱਤ ਪ੍ਰਸਤੀ ਬਿਲਕੁਲ ਅਲੱਗ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹ ਸਾਡਾ ਲਈ ਮਤਲਬ ਕਿ ਰੋਲ ਮਾਡਲ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਭਗਤ ਸਿੰਘ, ਰਾਜਗੁਰੂ, ਸੁਖਦੇਵ ਅਤੇ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸ਼ਹੀਦ ਨੇ ਸਾਡੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਲਾਸਾਨੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੇ ਕੇ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਇਆ, ਗੁਲਾਮੀ ਦੀਆਂ ਜੰਜੀਰਾਂ ਤੋਂ ਮੁਕਤ ਕਰਵਾਇਆ। ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ 'ਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰੂਹ ਹੈ ਖੁਸ਼ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ ਇੰਨੀ, ਕਿਉਂਕਿ 70-75 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਵੀ, ਆਜ਼ਾਦੀ ਤੋਂ 70-75 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਵੀ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਪੂਰੇ ਆਪਣੇ ਭਾਰਤ ਦਾ, ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਹਸ਼ਰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਹਸ਼ਰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਜੋ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਹੈ, ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਨਵੀਂ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅਗਵਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਆਸਾਂ ਉਮੀਦਾਂ ਮੁੜ ਜਾਗੀਆਂ ਨੇ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ, ਸੰਘਰਸ਼ੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਕਤ ਦੀ ਰੋਟੀ ਵੀ ਨਸੀਬ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਜਿਹੜੇ ਸਿਰਫ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਬੁੱਤਾਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਦੇਖਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਇੱਕ ਸੰਚਾਰ ਹੁੰਦਾ ਨਵਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਸੰਚਾਰ ਹੁੰਦਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਫੀਲਡ 'ਚ, ਜਿਸ ਫੀਲਡ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜੀ। ਗੁਰਸ਼ਰਨ ਭਾਅ ਜੀ ਦਾ ਇੱਕ ਨਾਟਕ ਆਇਆ ਸੀ ਜੀ, ਬੁੱਤ ਬੋਲਦਾ, ਬੁੱਤ ਬੋਲ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਸਨੈਰੀਓ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਪੂਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦਾ ਜੀ ਜੀ, ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹੀਦ ਇਕੱਲੇ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਲਈ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਮਨੁੱਖਤਾ ਲਈ ਲੜੇ, ਪੂਰੇ ਜਾਤ ਧਰਮ ਮਜ੍ਹਬ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਉੱਠ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ, ਔਰ ਲੋਕਾਈ ਦੇ ਲਈ ਕੀਤਾ, ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ, ਦੇਖੋ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਭਗਤ ਸਿੰਘ, ਰਾਜਗੁਰੂ, ਸੁਖਦੇਵ, ਜਦੋਂ ਆਪਣੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਸੀਂ ਉਮਰ ਵੱਲ ਝਾਤੀ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਉਸ ਉਮਰ ਦੇ ਬੱਚੇ ਅੱਜ ਕਿਸ ਪੁਜੀਸ਼ਨ 'ਚ ਨੇ, ਬਿਲਕੁਲ, ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਪੁਜੀਸ਼ਨ 'ਚ ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਸੀਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਸੋਚਿਆ। ਉਦੋਂ ਲਹਿਰਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਸੰਗਰਾਮ ਸੀਗਾ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਲੇਖੇ ਲਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ, ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਜੋ ਅੱਜ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਫਿਜ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਚਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਸਾਡੀ ਆਰਥਿਕ ਆਜ਼ਾਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ, ਜਿਹੜੀ ਸਮਾਜਿਕ ਆਜ਼ਾਦੀ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਹਾਂ ਅੱਜ ਵੀ, ਸਾਨੂੰ ਆਸਾਂ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਆਸਾਂ ਨੇ,
मौजूदा सरकार तो बहुत ही ज़्यादा आसा ने क्योंकि वो जो देखा जाए तो उन्होंने सोच न ही लैके अगे वधी है। डॉक्टर अंबेडकर की सोच नगे लैके वधी है, भगत सिंह की सोच न अगे लैके गल है कि साढ़ा जो ज्ञान है ना जी कुछ इदा का की सीमित नहीं। सानू तो यही नहीं पता कि मदन लाल ढिंगरा कौन से, ऊधम सिंह कौन सेगा। ऊधम सिंह एक हमेशा अत्तवादी मूड च दिखाया कि उन्हें तो सैंडर्स में जाके लंडन च गोली मारी सी। जी जी ठीक है जी। ओ, ते ओ तो करतार सिंह सराभा की सी, करतार सिंह सराभे बारे जानते नहीं लोग कि जिहड़ा कि गुरु सीगा जिन्हों भगत सिंह अपना गुरु मानता सीगा क्योंकि गदरी बाबे सी। ठीक है जी। बहुत लंबी रिकॉर्ड है शहीदां दी सूची है वो बहुत लंबी है, पर जो असीं देखते हैं कि कुछ बल्कि सारे सरताज ने, सारे शहीद सरताज ने, पर जो भगत सिंह होरां दा जो अक्स है वो बहुत उभर के कारण शहीद आजम दा खिताब। शहीद आजम परंतु अफसोस है तुसीं कहा सरकार तो आस है। 1931 दा दिन है 23 मार्च जी शहीद आजम भगत सिंह वो कहते पंजाबी से। ठीक है ना, सखदेव दे पिंड कुछ भी नहीं जो भी पंजाबी से। बिल्कुल बिल्कुल। ये आखिर ये चीज मतलब देखो शहीद कदे भी खुश नहीं होंगे जी, तो ये चीज़ ना तुसी कि कोई दोरामा ही नहीं है। जसविंदर जी देखो आप देखते हैं कि शहीदा दे जो वंशज ने बेसिकली तो असं सारे उन्होंने वंशज समझ लें किस तरह है ना, शहीद ही साडा सरताज ने, पर उन्होंने जो परिवारक मैंबर ने जां उन्होंने वंशज ने जिदमें आप सुखदेव की गल की है उन्होंने जोड़ा घर है जिमें असी देख रहे हैं उन्होंने भी सरकार चलो पहलिया सरकार ने की किया उस चर्चा करने की जरूरत नहीं। कारण की है कि वह सारा के सामने है, वो तो साढ़े को सारे के सामने है, पर यह भी इस सरकार तो इस करके आसा ने क्योंकि इस कुछ दिन होए ने हजे है ना सरकार शुरू मतलब ये अपन पॉलिसीज के अपन जगे आने वाले इन्ह के जो भी मतलब नीतियाँ लैके आन गए इस सबजैक्ट के उत्ते उन्होंने मतलब कि देखने की जरूरत। और मेरे ख्याल सरकार एक पॉलिसी बनानी चाहिए। शहीद कोई कोई भी हो सकता है, शहीद देश पिछे भी हो सकता, कौम पिछे भी हो सकता है, एक पिंड भी शहीद हो जाता, एक साढ़े सरहदी नौजवान ने जो फौजी आर्मी के जवान ने वह भी अपनी जवानियाँ रोल मतलब छड़ के शहीद हो जाते हैं, उन्होंने भी सम्मान है, परंतु साड़िया पॉलिसिया की कमी कितने ना कितने। बिल्कुल बिल्कुल जी, पॉलिसिया तो है ही जिहड़िया सरकार दियाँ मौजूदा सरकार दियाँ तत्कालीन सरकार दियाँ पुरानियाँ नवीं दियाँ जो पॉलिसीज ने उन्हां करके ही तो यह मतलब क्या है कि जे 75 सालों के असी गरीबी रेखा तो उतां नहीं उठ सके, साढ़े समाज का कल्याण नहीं हो सकिया, साढ़े समाज के वर्ग वंड छूत छूत का मसला अज भी जे वो बरकरार है, गरीब अमीर का मसला अज भी बरकरार है। एक पासे मैं मैनू बड़ा याद है एक मैं थोनू एक निका जहा शेयर है मैनू नहीं पता किस शायर का बड़े मैं उन्होंने सल्यूट करदा जी अज वो अपने उस मैं टाइपिंग करता हुंदा सी जी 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 उदों स्टेनोग्राफी का मैं कोर्स करता सीगा तो उस वक्त उन्होंने वो मैं टाइपिंग करते करते ने मतलब अज तो 35 साल पहला मैं वो पढ़िया तो वो लिखा सीगा कईआं दे पैरां विच रुलदे लख पदार्थ हीरे मोती ते कई विचारे रोटी खातर पैरां दे विच रुल जांदे ने। ते साढ़े मौजूदा जो भारतीय संस्कृति है, भारत का जो इतिहास है, जो असीं समाजिक पक्ष देखते हैं वो साढ़े सामने है। सर जी जी इहदे विच ही तां बहुत वड्डी चीज़ है कि भगत सिंह ने जिहड़ी गल कीती है उन्हें दो तरह की गल कीती है कि मेरी लड़ाई यानी कि साडा जिहड़ा संघर्ष है उदों तक जारी रहेगा जदों तक मनुख द्वारा मनुख का शोषण खत्म नहीं। दूसरी उन्होंने एक गल की धार्मिक आजादी की जी जी जिमें अज माहौल है पूरा एक पासे कोई भी सियासतदान है कोशिश वो ये होंगी है जो पूरे वर्ग में नाल नहीं लैके फाड़ के उन्होंने नाल लैके एक पासड़ राजनीति होंगी है, एक पासड़ जे कांग्रेस एक पासे खड़ी है तो आम आदमी पार्टी दूजे पासे खड़ी है, बीजेपी तीजे पासे खड़ी है, उसका मतलब की है कि लोगों की सोच भटका। तो भगत सिंह की जी विचारधारा है कितनी को इत्थे लागू हो सकती है जिहड़ा एक सिस्टम नज़र आ रहा। सिमंदर जी आप जदों पिछले समयां नूं वाचदे हैं डीपली तुसीं डूंघाई तक गौ नाल उस उन्हां नूं वाच के देखो
कि पंजाब दे विच धर्म के नाँ के उत्ते किसी होर मतलब कि फिरके के नाँ के उत्ते सरकार नहीं बनदियां। वजह धर्म के नाँ के उत्ते तो बिल्कुल भी नहीं। जदों असी पिछले लंबे समय में देखते हैं और उन्हों असी गौ नाल वाच के अज के समय में देखते हैं तो हर तरह का जिहड़ा कोई फंडा सीगा किसी का भी किसी भी पार्टी का सीगा वह पंजाबियों ने रद्द कर दिता। उसकी वजह की सी? उन्होंने बिल्कुल कोई लॉलीपॉप नहीं देखा जी। जी ठीक है जी। उन्होंने बिल्कुल ये देखा कि नहीं जिन्होंने आप कह दें कि हुंजा फेरू जित आपने ली है। ठीक है जी। तो जो आप सारियां गौ नाल वाचते हैं तो सानू यह पता लगता है कि नहीं पंजाब के लोग लकीर दे फकीर नहीं। उन्होंने अज भी भगत सिंह बसदा, उन्होंने अज भी बाबा बंदा बहादुर की रूह है, उन्होंने अज भी दुला पट्टी बसदा, वो अज भी गुरुआ के नाँ के उत्ते जीते ने। पर कित ना कि नहीं लगता जिम्मे कि शहर है जी चोणा वेले का ही माहौल क्वेश्चन है कहता मेरे शहर में अब धुआं उठने लगा है, मेरे शहर में अब धुआं उठने लगा है, सुर्खियां खून से रंगने शुरू हो गई अखबारों की, लगता है भाई चुनाव आ गया। जसविंदर जी हां बिल्कुल उस चीज ने किड्डी गल की। मेरा सवाल भी उस नाल ही है, गल करते हैं कि असी परंतु किते ना किते जी जिहड़ा शोषण है शोषण नूं रोकण च इन्हां दे दावे जरूर ने जी। चाहे सिस्टम मैं किसी खास पार्टी दी गल नहीं करदा, पूरे राजनीति सिस्टम दी गल करदा, आम लोकां बारे इन्हां दे इलैक्शनां वेले माहौल इहो जिहा कर ही दिंदे ने जिस करके जिता सकदे। पंजाब च भी जी हुण देखण नूं मिलिया पंजाबियों ने बहुत की, परंतु उन्होंने भावुक करके जी हाँ जी नारा ला के हमेशा ही अपने पक्ष की वल घड़ीसा जाता है राजनीति। जसविंदर जी तुहाडी गल बिल्कुल ठीक है। देखो समय समय तत्काली समय पुराने समय मौजूदा समय ज आने वाले समय में भी ये चलता रहेगा भावुक करना या भावुक होना। मेरे ख्याल च पंजाबी जिहड़े है साडी पंजाबी कौम इन्नी इन्नी भावुक नहीं होंगी पर फिर भी उन्हां दे कोल एक डिसीजन लैण दा जिहड़ा स्पष्ट डिसीजन लैण दी पावर हुंदी आ उह लैंदे ने उस ढंग दे नाल। जदों पंजाबी उन्हां नूं कोई विश्वास दिवाउंदा तां उह ते विश्वास कर लैंदे ने जिवें जिवें कैप्टन ने कीता। देखो उन्हां दे उत्ते कीता हुण इन्हां ने कीता हाँ बिल्कुल परिस्थितियां है। ठीक है जी। तो जे आपां कैप्टन साहब की सरकार की गल करते हैं जे उन्होंने इस तरह का विश्वास आ विश्वासघात होया तो आप हशर भी सामने देख रहे हैं तो आने वाले समय के किस्म की घंटी है। मेरी किसी नाल कोई मतलब मैं वीडियो देख रहा सीगा ते किसी बजुर्ग के नाल साढ़े पत्रकार साहबान गलबात कर रहे सी। वो कह रहे सीगे भी जे तुसीं मतलब कि अकालिया हरा रहे हो कांग्रेस को हरा रहे हो तो जे इन वाग कल आप भी कर दी है तो बड़ा उन्होंने स्पष्ट और सटीक जवाब सीगा। वो कहिंदे फिर इन्हों भी चलता कर देंगे। सवाल इस गल का है कि पंजाबियों विच डिसीजन लैण की पावर आ वह बाचते नहीं। देखो मौजूदा सरकार दे विच बहुत सारे अच्छे फैसलों की उम्मीद है और आ भी रहे ने जिमें मतलब कि कच्चे मुलाजमान पक्के करना है नवी भर्ती करनी है मुलाजमत जी। देखो उसके तो यह है कि जो मुलाजमत साढ़े को होएगी तो ही असी अगे उन्होंने देखो बख पड़ावों के उत्ते समस्यावान भी आनिया ने कानूनी अड़चना भी आनिया ने होर वो देख की जरूरत है भी कि जी। देखो जी सिस्टम तो सिस्टम है सिस्टम दटको सिस्टम दटो ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸਿਸਟਮ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸਹੀ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਅੜਚਣਾ ਵੀ ਅੜਚਣਾ ਵੀ ਸਵਾਲ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਖੜਾ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਸ਼ਹੀਦ ਜਿਹੜੇ ਸਿਸਟਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀ ਉਹ ਸਿਸਟਮ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਗ੍ਹਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਸਿਰਫ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸੜਕ ਜਿੱਥੇ ਪੂਰੀ ਟੁੱਟੀ ਹੋਈ ਹੈ ਉੱਥੇ ਟੋਏ ਜ਼ਰੂਰ ਭਰ ਦੇਣਗੇ ਜਿਹੜੇ ਦਾਅਵੇ ਨੇ ਪਰ ਉਹ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਦੇਖੋ ਉਹ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਖੜਾ ਹੈ। सवाल यह है कि शहीदां दी असली श्रद्धांजलि की नहीं असली श्रद्धांजलि तो यह है। देखो जे पुराने समय दे विच कोई ऊट पटांग जां गलत काम होए ने उन्हां नूं मन लैने हो चलो मैं तुहाडी गल उपर कर लैं कि सीरी सिस्टम खत्म होया कि सीरी सिस्टम खत्म हो
एक मिनट ठीक है ना, नहीं हो। दूसरी गल है, एक गरीब है, गरीब की कुली कुली रही है, जेड़ा पिंड का सरपंच है उसका फायदा चकते। इस तरीके से गल छेड़ी है अपना सबजैक्ट तो आप इधर उधर ना भटक जाइए, पर यह जड़ा सीरी का सबजैक्ट है जे देखा जाए दूजे पास देखा जाए असी पीली पग बन ली धौस साढ़े उदो ही है, असी पिंड जाके ललकारा भी मारते हैं एक पास कहने जी असि भगत सिंह के अन्याई है दूजे पास असी पिंड के उन्हें गरीब वर्ग के लोगों उसे ना डरा लेने पिछे कारपोरेट सिस्टम है ना कि कारपोरेट सिस्टम तो साडे सिस्टम नू खुल मिलेगी, जे कारपोरेट सिस्टम तो खुल नहीं मिलती तो फिर कारपोरेट सिस्टम अलावा मैं तो कहना एक देखो पंजाब के पिंड जाके देखते हैं, चलो भारत के पिंड की गल छड़ लैने असीं पंजाब के पिंड की गल करते हैं, जो तुम पंजाब के पिंड की गल करोगे एक पास भगत सिंह की गल हो रही है दूजे पास डॉक्टर अंबेडकर की गल हो रही है, तो ये दो फिलोसफिया लैके साड़ी मौजूदा सरकार चली है, ये पैरलल है, इन्हों मिक्सअप होने की जरूरत है, तो असी वो देखना कि भगत सिंह के जो पैरोकार ने थोड़ी नीवी नज़र रख सवाल जो आप गल करते हैं ये देखो ना कि भगत सिंह जिदा हम तुम कह जात बन के देखा जाए उसने तो एक गल कहते एक गल उन्हें तो अंत तमें भी जो गल की गई भाई तू रब का ले लो कहता मैं जिंदे ची रब न नहीं मनिया क्योंकि रब ने तो पवाए पवाड़े ने चलो उसे सिस्टम की गल कर देखो डॉक्टर वी आर अंबेडकर कदे भी किसी जात न दलित उन्होंने जेड़े उन्हें दलित की परिभाषा उन्होंने समझे जाए उन्हें कभी जात पात की गल नहीं की, उन्होंने दलित उन्होंने कहा जिन्होंने मतलब उन्होंने पिछड़ाया गया चाहे कोई भी जात है कोई भी है जो सचमुच जुल्म का शिकार ठीक है ना जी, परंतु साढ़े पोलीटिकल सिस्टम ने वो दोनों धारा अलग अलग एक दूजे के सामने खड़िया कर देखो साढ़े चार थंब ने जिम्मे आप गल करते हैं वो जो चार थंबा के आले दुआले कोई गल्ला घूमदियां ने तो बड़ा कुछ सिस्टम जिहड़ा इधर उधर हुंदा ठीक है, तो इस करके कोई किसी नूं ब्लेम करता कोई किसी नूं ब्लेम करता वो फिर आके गल मुकदी आके डाउन ट्राउडन ते दरड़े हुए लोगों के उत्ते गल मुकदी है जो जो सह लैंदा जो बोलण दी जिन्हां कोल कैपेसिटी नहीं हैगी ठीक है ना जी, सो ये देखण दी जरूर है ये जिहड़ी फीसदी है वो बजट सिर्फ 9 परिवार तो 25 परिवार तक सीमा बिलकुल बाकी जेड़ा एक एक 139 करोड़ उपर जो 14% बजट है, फिर असी इन्हां माहौल किवें कह सकते हैं कि सानू आम लोगों को आजादी मिलेगी। बिल्कुल सवाल यही है ना कि जिन्हां नूं लोड़ है उन्हां वास्ते असी कुछ भी नहीं रखते, बिल्कुल जिन्हां नूं लोड़ नहीं है क्योंकि डिमांड वो करते नहीं वो मंगते नहीं उत्थे जाके ठीक है जित उन्हां दी पहुँच है उत्थे तक, इस करके जिहड़े वड्डे लोग ने छोटे लोगों लिए गरीब लोगों लिए जिहड़ियां स्कीमां चलाईयां जांदियां उन्हां दा फायदा उपर वाले लै जांदे ने, बिल्कुल उहदी वजह है उहदी वजह यह है कि छोटे जो गरीब लोग ने गरीब तबका उन्हां दी उत्थे तक पहुँच नहीं सिस्टम तक पहुँच नहीं है और जे हुंदी भी है तां उह पहुँच जिहड़ी आ करवाई नहीं जांदी हैगी, बिल्कुल सो इह बड़ा इह बड़े वड्डे मसले है जो आउण वाले समें दे विच लोगों दे विच भी जाणे आ सरकारां तक भी जाणे आ, जिस जिस तरह मैं एक जरूर गल करांगा इच्छा शक्ति है जो जी आप अजकल भगवंत मान साहब की सरकार की गल करते हैं कि अज सानू खबर मिल रही ने जां आपां देख रहे हैं सिस्टम दे विच कि जिहड़ा दफ्तरां दे विचों भ्रिष्टाचारी है वो मतलब कि
इधर उधर भजे फिरते हैं तो उन्होंने समझ लो भी भ्रिष्टाचार खत्म हों जा रहा बहुत सारे खबर आ रही बहुत वधिया गल है ना जी पर सवाल इस गल का है भी किने किया तो यह गल सामने आती है कि एक सिस्टम जब बनाया जाएगा उपरों लीडर लोग लीडर साहबान आ जोड़े साढ़े साढ़े सियासी लोगों की जो इच्छा शक्ति है तो यह कुछ नहीं हो सकता तो जे इच्छा शक्ति नहीं है तो फिर नैचुरली है चाहे वह मुलाजम आ चाहे कोई होर आ फिर वो होएगा नहीं इस करके ये सारा कुछ है भगत सिंह होरां ने इहो सीगा कि गुलामी की जिहड़ी जंजीरां तां ही टुटनियां ने जदों इक सारता होएगी ते इस तरह का जिहड़ा शोषण नहीं होगा शोषण की है भ्रिष्टाचार शोषण ही है सो इदां दीआं गल्लां पता जिहड़ियां हैगियां ओह चल धन्यवाद गलबात करन लई बहुत बहुत शुक्रिया जी मेहरबानी बहुत शुक्रिया एक बार फिर प्रणाम शहीदां नूं दोस्तों गल है यह कि भगवंत मान च लोगों ने बहुत कुछ देखा परंतु सवाल उत्ते खड़े ने जिन्हें शहीदों के नाम से लेके वो अगे आए नाल नाल उन्होंने ये भी देखना पैना कि जिहदे वास्ते शहीदों के भरम फैलाए गए ने उन्होंने विचारधारा प्रति भरम फैलाए गए ने उन्होंने दूर करना भी पैना वरना कितने वो भी कॉरपोरेट सिस्टम च आके भगत सिंह के सुपने डॉक्टर अंबेडकर जी के सुपने कितने कतल ना कर दे जा अचनचेत जा असमझी च वो यहजे प्रेशर च आ जाए कि कॉरपोरेट सिस्टम च वो लोगों के वागू शहीदों के भी सुपने कितने दबके ना रह जाए इस सवाल ना मैं दियो इजाजत तुसी देखते रहो चैनल शान पंजाबी माण पंजाब का धन्यवाद शहीदों प्रणाम शहीदों